अगर आपकी बाइक की चेन में से वियर्ड नॉइजेस आ रही हैं लेकिन आप उसको विजुअली देखकर इंस्पेक्ट नहीं कर पा रहे हैं कि वो किस चीज की हो सकती हैं और इसके पीछे क्या वजह हो सकती है, तो आपको बता देता हूं अगले 10 मिनट में। वेलकम बैक एवरीवन, आप देख रहे हैं एसआर मोटो वर्ल्ड और फिर मैं आया हूं एक नई वीडियो के साथ। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चेन नॉइजेस के ऊपर कि चेन नॉइजेस के क्या सिम्टम्स हो सकते हैं, क्या फिक्स करने की चीजें हो सकती हैं। बाइक की चेन में से आवाज जो है वो बहुत सारे रीजन की वजह से आ सकती है। बेफिक्र रहिए, ये सारी रीजन हम इस वीडियो में डिस्कस कर लेंगे ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो आगे जाके। और ये वीडियो आपके लिए ऑल इन टोटल एक बहुत अच्छी वीडियो रहने वाली है। कोशिश करूंगा कि 100% पूरी नॉलेज मैं आपके साथ शेयर कर पाऊं। तो इससे पहले कि हम चेन की दूसरी प्रॉब्लम्स पर मूव ऑन करें, हम ये देख लेते हैं कि चेन स्प्रॉकेट और चेन सेट हमारा सही है कि नहीं। तो विजुअली इंस्पेक्ट करने पर चेन जो है वो आपको सबसे पहले दिख जानी चाहिए कि चेन में कोई भी फ्रोजन लिंक्स नहीं होने चाहिए। जो लिंक्स फ्रीज कर गए, जो टेंशन के बाद भी सीधे नहीं हो पा रहे हैं, वो होते हैं फ्रोजन लिंक्स। वो फ्रोजन लिंक्स आपकी चेन में नहीं होने चाहिए। अगर वो फ्रोजन लिंक्स हैं, इसका मतलब आपके चेन स्प्रॉकेट में वेयर एंड टेयर हो गया है और चेन भी खराब हो गई है। उसके बाद आपको इंस्पेक्ट करना है अपना चेन स्प्रॉकेट। स्प्रॉकेट के टीथ आपको देखने हैं कि टीथ जो है वो घिसे हुए नहीं होने चाहिए या बेंड नहीं होने चाहिए किसी भी डायरेक्शन में, या फिर टीथ जो है वो पतले होकर जो ऊपर से नोके बन जाती हैं वो नोके नहीं होने चाहिए। वो जो शार्प एजेस ऊपर से टीथ के बन जाती हैं वो नहीं होने चाहिए। तो अब विजुअली इंस्पेक्ट करके तो हमें ये समझ में आ गया कि हमारी चेन में फ्रोजन लिंक्स नहीं है, चेन खराब नहीं है और स्प्रॉकेट भी बिल्कुल सही कंडीशन में। लेकिन बाइक की चेन तब भी आवाज कर रही है। तो सबसे पहली चीज अब हम चेक करेंगे व्हील का अलाइनमेंट। जी हाँ, कार्स में भी अलाइनमेंट होता है और बाइक्स में भी होता है। तो व्हील का अलाइनमेंट अगर गड़बड़ हो जाता है तो उसकी वजह से भी चेन में नॉइजेस आने लगती हैं। जिस एक्सल पर व्हील रोटेट होता है वो एक्सल आपको देखनी है। दोनों तरफ से स्विंग आर्म पर कुछ मार्क्स रहते हैं। वो मार्क्स आपको काउंट करके देख लेना है कि वो मार्क्स पर एग्जैक्टली वो एक्सल दोनों तरफ से सेम होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि इधर 2 मार्क्स छूट रहे हैं और उधर पे 3 मार्क्स छूट रहे हैं। इसका मतलब आपका व्हील ऐसी पोजीशन में या ऐसी पोजीशन में अलग टिल्टेड फिटेड है। और अगर आपकी बाइक का व्हील मिसअलाइंड है, किसी एक तरफ टिल्ट हो रहा है, इसका मतलब यह है कि चेन की नॉइज उसी वजह से आ सकती है। बिकॉज जो आगे का चेन स्प्रॉकेट रहता है वो किसी भी तरफ से रोटेट नहीं हो सकता, ना टिल्ट हो सकता। तो अगर आप आगे के चेन स्प्रॉकेट से उसको मैच करेंगे तो चेन बिल्कुल सीधी चलनी चाहिए, इन लाइन होनी चाहिए। लेकिन अगर इन लाइन नहीं है, आपका व्हील मिसअलाइंड है, तो इससे चेन पर भी वेयर एंड टेयर होगा, टायर पे भी वेयर एंड टेयर होगा, स्विंग आर्म के बुशेस भी खराब होने लगेंगे और आपकी राइड क्वालिटी भी खराब रहेगी। कभी कभी पंचर रिपेयर करने के लिए लोग व्हील खोल देते हैं लेकिन उसको अलाइन नहीं कर पाते प्रॉपर्ली। तो ये चीज सबसे पहले आपको चेक करनी है। सेकंड थिंग जिस वजह से चेन में नॉइसेस आना शुरू हो जाती हैं वो होता है लैक ऑफ लुब्रिकेशन। अगर आपकी चेन में लुब्रिकेशन नहीं है तो ये जो चेन्स रहती हैं इनमें लुब्रिकेशन पेनिट्रेट हो जाता है अंदर ओरिंग्स के पास। लेकिन अगर ओरिंग्स के पास से लुब्रिकेशन खत्म हो गया है तो चेन में से नॉइसेस आना शुरू हो जाएंगी। और चेन को जब प्रॉपर लुब्रिकेशन नहीं मिलता तो चेन का प्री मैच्योर वेयर एंड टेयर हो जाता है। जितने किलोमीटर्स पर खराब होनी थी उससे पहले ही खराब होना शुरू हो जाती है। तो चेन में आप 90 गियर ऑयल का यूज कर सकते हैं अगर आपके पास चेन ल्यूब नहीं है तो। अगर आप चाहें तो चेन ल्यूब भी यूज कर सकते हैं। 90 गियर ऑयल का बस नुकसान यह है कि ये डस्ट ज्यादा अट्रैक्ट करता है चेन ल्यूब के कंपैरिजन में। तो बाद में आपको क्लीनिंग में थोड़ी ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन एक सस्ता ऑप्शन है और थोड़ा चेन ल्यूब के कंपैरिजन में ज्यादा लंबा भी टिक जाता है। लेकिन हाँ, अगर आपकी बाइक बहुत महंगी है और उसका चेन स्प्रॉकेट और चेन सेट की कॉस्ट बहुत ज्यादा महंगी है, बहुत एक्सपेंसिव है, एक सुपर बाइक है जैसे कि, तो उसमें आप जो है चेन ल्यूब ही प्रेफर करें, गियर ऑयल का यूज ना करें। तीसरी चीज जो कि बहुत कॉमन इशू है चेन नॉइस का वो होता है चेन स्लैक। जनरली क्या होता है, जब आप सर्विस सेंटर पर बाइक भेजते हैं तो वहां पर मैकेनिक्स चेन स्लैक को एडजस्ट कर तो देते हैं लेकिन वो ओवर टाइट कर देते हैं चेन को, जिस वजह से आपकी राइड क्वालिटी अगेन खराब हो जाती है और चेन में से नॉइजेस आने लगती हैं। और चेन में से नॉइजेस चेन स्लैक की वजह से आती है, या तो चेन बहुत ज्यादा ढीली हो जाए या तो चेन बहुत ज्यादा टाइट हो जाए। और चेन बहुत ज्यादा ढीली होने की वजह से वो स्विंग आर्म पे बार बार टच होगी, उसकी भी आपको इरिटेटिंग नॉकिंग नॉइजेस आएंगी। तो इसीलिए चेन स्लैक बिल्कुल प्रॉपर होना चाहिए। आप अपनी यूजर मैनुअल प्रेफर कर सकते हैं बाइक की कि आपको एक्जैक्ट चेन स्लैक उसमें कितना रखना है। बिकॉज अलग अलग बाइक में अलग अलग सस्पेंशन इंस्टॉल्ड रहते हैं और जब सस्पेंशन कंप्रेस होता है तो उसमें चेन स्लैक का जो मेजरमेंट है वो चेंज हो जाता है। तो इसीलिए आप यूजर मैनुअल प्रेफर करें, बेटर है। लेकिन अगर आपको एक कॉमन मेजर चाहिए, एक एस्टिमेट चाहिए, आपके पास यूजर मैनुअल नहीं है, तो आप चेन स्लैक रख सकते हैं 1 से 2 सेंटीमीटर तक का। नेक्स्ट प्रॉब्लम जिसकी वजह से चेन नॉइज आना शुरू हो जाती है बाइक में वो है डर्टी चेन। जैसे कि आपने ल्यूब करी थी 1000, 2000, 3000 किलोमीटर पहले, आप बहुत ज्यादा डर्ट में चलाई आपने बाइक को। अब वो डर्टी चेन में जो भी जो है कंटामिनेंट्स रहेंगे, जो भी डर्ट या डेब्री रहेगी, वो चेन के लिंक्स के बीच में फंस जाएगी और फिर जो है चेन में से आवाज आना शुरू हो जाती है। चेन और स्प्रॉकेट एक ऐसा मूविंग पार्ट है जो कि बहुत ज्यादा एक्सपोजर में रहता है एटमॉस्फेयर के, जैसे कि मॉइस्चर हो जाए, सनलाइट हो जाए और हीट हो जाए, ग्रेवल हो जाए, डस्ट हो जाए, इन सारी चीजों के एक्सपोजर में रहता है, बहुत ओपन रहता है ये। तो इसको मेंटेनेंस भी ज्यादा लगता है। इसी वजह से आप अपनी बाइक की चेन को फ्रीक्वेंटली इंस्पेक्ट करते रहें कि उसमें गंदगी ना फंसे, जिस वजह से प्री मैच्योर वेयर एंड टेयर ना हो। और एक बोनस टिप उन लोगों के लिए जो वीडियो के एंड तक यहां पर रुके हुए हैं, उनके लिए ये है कि अगर आप चेन बाइक की सही से सेट नहीं करते हैं तो उससे गियर शिफ्टिंग भी हार्ड हो जाती है बाइक की। आपको ये बात मालूम थी? अगर नहीं मालूम थी तो नीचे बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। ये मेरा पुराना एक्सपीरियंस है। चेन स्लैक अगर बहुत ज्यादा टाइट होगा बाइक का, चेन स्लैक कम होगा तो उससे गियर शिफ्ट्स हार्ड हो जाएंगे। चेन स्लैक बिल्कुल प्रॉपर होगा तो गियर शिफ्ट्स एकदम स्मूथ आपको मिलेंगे। आई होप सो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। पसंद आई तो लाइक करिएगा और नेक्स्ट माइलस्टोन हमारा 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स का है, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो गाइस, थैंक्स फॉर वाचिंग, स्टे ट्यून्ड टिल देन, वेट फॉर माय नेक्स्ट अपकमिंग इंटरेस्टिंग वीडियोस।